बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, क्या हाल है? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बना रहे हैं जी आलू मोंगरे की रेसिपी लेके आए हैं जो बहुत मज़े के बनते हैं। तो आए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आए शुरू करेंगे। प्याज हमारा हल्का सा फ्राई हो रहा है। इधर मैंने अदरक लहसुन को पीस लिया माशाल्लाह। देखिए अदरक लहसुन मैंने डाल दिया इसमें। इसको अच्छी तरह भून लेना है। इसका कच्चापन दूर कर लेना है। चेक करें। अब इसमें टमाटर डालेंगे। अब इसमें मसाले डाल रहे हैं। थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे। मसालों को अच्छी तरह आपने भूनना है। यहाँ पर ही फ्लेवर निकलेगा मसाले का और जायका भी यहीं बनेगा। आपने अच्छी तरह इसकी बुनाई करनी है। चेक करें। अब इसमें मूंग डालते हैं। एक 2 मिनट इसको भून लेते हैं मूंगों को। अब इसमें आलू डालते हैं। माशाल्लाह कलर चेक करें, बहुत प्यारा कलर आया है। इसी तरह अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब भी किया करें। ये अच्छी तरह की बुनाई होगी। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि आलू हमारे गल जाए। इसमें हरी मिर्च डाल देंगे। माशाल्लाह चेक करें, कलर इसका चेक करें, बहुत मज़ेदार है। कमाल की सब्ज़ी आई हुई है बाज़ार में। अब इसमें आधा कप पानी डालेंगे और हल्की आंच पर रख देंगे।
माशाल्लाह ये हमारा सालन रेडी हो चुका है। अब इसमें हरा धनिया डालते हैं और डिश आउट करके आपको बताते हैं। देखें जी, गर्मा गर्म खाएं और एंजॉय करें।